like you said, the show is about sports, it's about football, it's about a team of people who struggle through their problems to become the sportsmen that they need to become. It's about fighting for what you believe, which is for the ground in this case. And I think if I was to sum it up in one line, it's the pain without the glory that sports brings. The pain without the glory. Pain behind the glory. Ah, there we go. There's a lot of pain when you're making a sports show. So now Sunil has said it himself. I'm going to ask the producers as well. Sir, when you put your money and your mouth behind a sports show in India, has it really changed now, you know, when you have someone like a Sunil Chhetri that is involved with your show also, he's got a cameo on the show. I think it's amazing to have that opportunity. Absolutely, and I think we couldn't have been more privileged to have Mr. Chhetri with us today. And thank you so much for being with us and for making our show so special. You know, I think on the ground level, things are changing. I know kids around me, my kids, kids of friends that I know, everyone's into football, especially these days. Football has just boomed to the next level, you know. So I do agree with the fact that sport is the most unifying of all our pastimes, so as to say, you know. So our show too is a very inclusive show. It's a show about, you know, different races and cultures and people with alternative lifestyles getting together. And this is the game that unites them all to overcome their tragedies in life, you know. So I think that I'd like to thank this amazing cast and Mr. Chhetri again for being part of it. Thank you so much. And he's also Sunil, by the way. I want to find out, how much football do you play, sir? Huh? I was worried that I'll have to probably go ahead and do that. I'm glad there's no mistakes there. Thank you. You think that's not going to happen, is it? All right, Vishal, you've written it. You know, I think you're the karta dharta, and they say that, you know, when you sort of conceptualize. So the story was already there. I came in at a stage where we had to develop it further. So that's where I came in, and it's been an amazing journey, right? From penning it down to seeing it get executed to having all these people, lovely actors on board. It's turned out better than what I thought. So I think that's a commendable job by the team, and all of us put together have given it all that we had. So that's the output then what you get. Everyone's talking about the output, sir. Don't hide behind Sunil right now. Yeah, when you walk out there, you know, and you see something out there that is, you know, out there, bade parde par, and it has become this OTT platform boom in this country is fantastic, and you know we get to see such fine actors over and over again because Ranveer is very choosy. We're coming to him also. So, you know, when you get this casting, was there a lot of thinking as to who, what, how, you know, what they play like, what's the thought going to be like, you know? Is it a sports drama? Is it more drama? Lots of thoughts must have gone in your head as well. Well, getting the cast together, yeah. There was a task, it was a task. But like for everything good, things fall in place. Yeah, they've fallen in place. So you can just have a look. Thanks. I think we were lucky to get the actor that we wanted for the job. We got our first choices for the show. Like, I couldn't imagine the show without Ranveer, Varun, and each one of them. And I mean, I think they're getting close to being professional players as we speak, because we've had a great sports choreographer also who kind of helped them through the process. So the matches are going to look professional. Mr. Chhetri will be proud of the matches, and we won't embarrass you, sir. He did six, man. Give him some credit. You did six in front of him, so that works. Ranveer Shore, one of the greatest actors that we have, and I say it over and over again. No, I have to say it. No, come nahi hai, sach hai. So listen, now you come into this. This is a good setup to be in. This is a good cast to be in also. And yeah. I have to give some insight. By the way, he and Varun were in the same building some time back. They used to live in the same building. Different floors, but same building. This is my building as well. That's why I told him. I'm still there. They've left and gone for better pastures. But interesting show to be part of. So immediate yes for you. I know you take some time to say yes. Yeah, it was immediate yes for me, because not only was the overall story really great, my part was also really great. So I didn't take a beat extra to say yes to it. I told these guys also how impressed I was with the entire season one arc. And then they said for season two we might be going somewhere else. And I was like, okay, done. So they gave me some gajar also along with the, so it was great salad. So I said completely on. But yes, I'm very happy and very honored to be part of this fabulous cast. These boys, I mean, you know, it's been a it, it's
sorry to call it, but it's been more or less a sausage fest for us. But we've had a great time, and it's really a beautiful story. More than anything, along with sports, I think it's the story of redemption. And each character, the team as a whole, the community as a whole, the story is about redemption. So I found that really beautiful. I think it looks really fantastic. And Bachcho, I know you all have been waiting for so much time. Oh,
भागा ले जाए तुम भी उठा लो जल्दी जल्दी ओके सो फ्रेंड्स यू नो स्पोर्ट्स फिल्म स्पोर्ट्स सीरीज पहली बार नजर आने वाले हैं तो सबसे पहले तो जानना चाहेंगे किस तरीके के किरदार में नजर आने वाले हैं सो मेरा इस जो सीरीज में नाम है वो है बाली बाली एक स्ट्रॉन्ग प्लेयर है सोलो खेले में बिलीव भी करता है सबसे उनकी बनती है बट जो उसका बेस्ट फ्रेंड है जैसा बचपन में खेला है बचपन से खेला है उसके साथ एक मिसअंडरस्टैंडिंग होती है जो बहुत बड़ी दुश्मनी बन जाती है सो वो दुश्मनी को क्लियर नहीं करता बाली क्योंकि उसे लगता है कि अगर दोस्त ऐसा कर सकता है तो लेट इट बी और वो वैसे ही जो दुश्मनी चलती है स्टेडियम में कभी उसके साथ कभी मेरे साथ सो वो देखने में बहुत लोगों को मज़ा आएगा और फुटबॉल मैंने कभी खेली नहीं थी पर देखी थी आई लव फुटबॉल सो मुझे देखने का मौका मिला खेलने का मौका मिला सीखने का मौका मिला सो आई एम हैप्पी कि मैंने ये सीरीज़ करी है और बाली बहुत प्रिंस है यू नो उसका एटीट्यूड उसकी सारी चीज़ें कि जैसे वो रियल लाइफ में या आपके अपने शोज़ में रहता है बिंदास वैसे वो इस सीरीज़ में भी है मैंने यहीं पर आके इनसे सबसे सीखा क्योंकि जो मेरा दोस्त है जो यहाँ पे कोरियोग्राफ कर रहा है जो सिखा रहा है वो आशीष वो मेरा रोडीज़ में मेरे साथ था जब मैं कंटेस्टेंट था तो बहुत मज़ा आया जब से खेलता हूँ और मुझे एक दिन शॉट लेना था जिसमें मैं बीमार था मुझे 103 फीवर था बट मैंने 3 घंटे सिर्फ एक शॉट की प्रैक्टिस करी थी बिकॉज आई वॉन्ट कि वो शॉट अच्छा जाए और जब फाइनल में शॉट आया तो मैं इतना खेल चुका था कि मेरे से शॉट लग नहीं रहा था बस फनी मोमेंट बट मैंने उसके बाद बहुत प्रैक्टिस करी एंड मैंने बहुत अच्छा प्ले किया ओनली स्पोर्ट्स देखने मिलने वाला है या फिर कोई लव ट्रायंगल या स्टोरी कुछ देखने मिलने वाला देखो जो जो ट्विस्ट लेकर आते हैं ना उनकी लव स्टोरीज कम होती हैं उनकी लाइफ में दुश्मनी ज़्यादा बड़ी हो जाती है ओके सर लास्ट एक सवाल आपने शायद देखा होगा कि ट्रेलर की जो आई थी उसके नीचे बहुत सारे कमेंट आए थे कि बहुत से ऐसे प्लेस हैं जहाँ खेलने की जगह नहीं और जहाँ जगह वहाँ पर बिल्डिंगें बनते जा रही हैं उसके बारे में आपका क्या कहना बिल्कुल मैंने इसके बारे में बोला भी था कि हमारा बचपन जो निकला है वो ग्राउंड्स में खेलते हुए निकला है हम बड़े हुए हैं इसलिए हम फिट हैं और हमें फिटनेस का बारे में पता है आजकल के बच्चे सिर्फ पबजी ये सब कुछ खेलते हैं तो वो भूल गए हैं कि स्पोर्ट्स है क्या तो क्योंकि ग्राउंड्स नहीं है क्योंकि ये चीज़ें नहीं हैं उसमें बिल्डिंग्स बन रही हैं तो हमारी एज अ एक्टर भी एज अ ह्यूमन बींग भी हमारी ये रिक्वेस्ट है सबसे कि ग्राउंड की जगह छोड़ो ताकि बच्चे अपना बचपन ना भूलें वो खेलना ना भूलें उनके लिए ये गेम जो फिटनेस को लेकर आई है हमेशा रहे और लाइफ में अगर उन्हें कुछ अचीव करना है तो स्पोर्ट्स से ऊपर कुछ नहीं है मैं बहुत ज़रा मैं क्रिकेट फ़ैन हूँ बहुत बड़ा और अभी वर्ल्ड कप हो रहा है और आई विश मैं कैसे भूल गया मैं ब्लू पहन के आता और इंडिया के लिए कर रहा था बहुत जल्दी पर वीडियो बना के मैं डालूंगा अपनी सोशल मीडिया पे मैं फुल सपोर्ट कर रहा हूँ मेरे काफ़ी सारे दोस्त रणवीर जय सब किशोर सुयश देखने भी गए मैच मेरे पास टाइम नहीं था वरना मैंने भी जाना था बट गेस दिल से दिमाग से बॉडी से हर जगह से मैं इंडिया का फ़ैन हूँ और क्रिकेट का फ़ैन हूँ तो उनके लिए बेस्ट विशेस बहुत अभी मेरे बहुत सारे सिंगल ट्रैक्स आ रहे हैं म्यूज़िक पे काम कर रहा हूँ मैं रोडीज़ और स्प्लिट्स का टाइटल ट्रैक बना रहा हूँ वो रिलीज़ होने वाला है और उसके बाद मेरा एक और रियलिटी शो शुरू होने वाला है जो बहुत जल्दी रिवील करूँगा मैं और उसके बाद बाकी काम करूँगा क्योंकि जब तक वो कर रहा हूँ तब तक मैं कुछ और नहीं करूँगा क्योंकि मैं एक चीज़ पर ज़्यादा फोकस करता हूँ थैंक यू सो मच आपने देख लिया मैंने नहीं देखा अभी तक ओके कैसा है अच्छा थैंक यू ओके टू कैमरा जी मेरा कैरेक्टर का नाम बादोल है और मैं फुटबॉल टीम का कैप्टन प्ले कर रहा हूँ मेरी पहले भी फुटबॉल टीम थी और हम लोग कुछ टूर्नामेंट्स जीत चुके थे लेकिन कुछ ट्रेजेडी की वजह से वो अपने टीम को खो देता है एंड देन इट्स अबाउट हिज सॉर्ट ऑफ कम बैक टू द टीम आफ्टर ही ड्रिफ्ट्स अवे और उनको कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं कुछ स्ट्रगल्स होते हैं उनके और वो कैसे फिर अपनी स्ट्रगल से लड़ते हुए वो टीम को फिर से फॉर्म करते हैं कोच के साथ मिलकर और टीम ओनर के साथ मिलकर जो रणवीर सर और देबुदा जाकिर भाई प्ले कर रहे हैं तो इट इज़ देयर सॉर्ट ऑफ कमिंग टुगेदर एंड दैट होल टीम्स कमिंग टुगेदर सो बादोल इज द वन हु काइंड ऑफ ब्रिंग्स देम टुगेदर लाइक दैट ओके आल्सो यू नो स्पोर्ट्स है नॉट बीइंग फ्रॉम द स्पोर्ट्स बैकग्राउंड कितनी मेहनत करनी पड़ी या फिर कितना नो आई एम फ्रॉम अ स्पोर्ट्स बैकग्राउंड आई यूज्ड टू प्ले फॉर माय स्कूल एंड फुटबॉल टीम तो फुटबॉल तो मतलब
जब से 10 साल के थे तब से खेलते आए, कॉलोनी में खेलते थे पहले, फिर स्कूल की टीम के लिए खेलते थे, उसके बाद कॉलेज के लिए खेलते थे, फिर बॉम्बे में आके थोड़ा सा कम हो गया, लेकिन पिछले 3 साल से यहाँ पे वो टर्फ ग्राउंड्स आ गए हैं अब, तो वहाँ पे एटलीस्ट 5-on-5 गेम हो जाता है, लेकिन वो 5-on-5 गेम खेलने के बाद जो फुटबॉल में स्टैमिना चाहिए होता है वो तब समझ आया जब हम वापस बड़े फील्ड पे गए, तो वहाँ पे हालत ख़राब हो गई थी काफ़ी। सुनील सर तो वी इंटरेक्टेड राइट नाउ, बट ही इज़ अ प्रॉपर एथलीट, आई मीन वी आर नोवेयर नियर हिम, वी कैन जस्ट लुक गुड ऑन कैमरा एंड यू नो विद लिटिल बिट ऑफ ट्रेनिंग वी मैनेज टू लुक लाइक प्रोफेशनल्स आई थिंक, बट सुनील सर यू कांट कंपेयर जस्ट कांट। जी तो भी ज़्यादा टाइम नहीं था बिकॉज हम लोग सब लॉक काफ़ी लेट हुए थे, बट आई गॉट अ फ्यू सेशंस, एक आशीष नाम का एक ट्रेनर है, ही इज़ अ ग्रेट फुटबॉल कोच, एंड आई गॉट सम टाइम टू इम्प्रूव माई ओन किक्स एंड टू इम्प्रूव माई फ्री किक्स एंड इम्प्रूव द ड्रिबल अराउंड अ लिटिल बिट, सो या इट वॉज आई विश के उस टाइम पे आर्चिस होते जब मैं स्कूल के लिए खेलता था, मेरी गेम उस टाइम पे इम्प्रूव हो जाती, थोड़े बहुत गोल और मार देता उस टाइम पे, तो बट बेटर लेट देन नेवर। नथिंग, मेरी एक्चुअली 2 इंजरीज ऑलरेडी हैं एंकल्स पे फुटबॉल की वजह से ही, तो खेलते हुए कुछ ऐसा खास नहीं हुआ अभी तक, अभी इतनी शूट कर रहे हैं हम लोग, बट जो थोड़ा सा वो टैकल वैकल कर रहे थे उसमें फेक करना था उसमें थोड़ी बहुत लगी, बट नथिंग टू रियली टॉक अबाउट। शूटिंग बाकी है और व्हेन इट्स गोना बी रिलीज्ड? इट्स रिलीजिंग ऑन द 22nd ऑफ जून और शूटिंग 2-3 दिन की बाकी है, थोड़ा बहुत बस पैच वर्क बाकी हुआ बचा हुआ है। सो वी शॉट इन चंदन नगर विच इज़ इन बंगाल एंड शॉट इन बॉम्बे, वी शॉट ऑन सम ग्राउंड इन भिवंडी क्योंकि वहाँ के जो ग्राउंड हैं वो बहुत बड़े थे एंड इट वॉज नाइस, इट सॉर्ट ऑफ did justice to what Chandanagar would have been like. So, रोज़ भिवंडी ऊपर नीचे करते थे हम लोग और रात को 8-8 घंटे फुटबॉल खेलते थे, so yeah. Thank you. Thank you.